नो प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर आने वाली है। आखिर कौन और कहां की ये लड़की है जिसका आवाज आपने अक्सर रेलवे स्टेशन पर सुनी होगी? जब हम किसी को फोन करते हैं बिजी आता है तो द नंबर यू हैव डायल इज करंटली बिजी, प्लीज ट्राई आफ्टर सम टाइम। जिस नंबर पर आप कॉल करने का प्रयत्न कर रहे हैं वो अभी व्यस्त है, कृपया थोड़ी देर बाद कोशिश करें। इस लड़की इतनी करती है कमाई कि आप जानकर हो जाएंगे हैरान। अगला स्टेशन रोहिणी है, दरवाजे दाई तरफ खुलेंगे, कृपया दरवाजों से दूरी बनाकर रखें। जिस लड़की के आवाज से पूरा देश है परेशान, आज उसकी बताएंगे ऐसी कहानी कि आप जानकर चौंक जाएंगे। सारी जानकारी इस वीडियो में। आपको बता दें कि रेलवे स्टेशन या मेट्रो स्टेशन जाते होंगे तो जो अनाउंसमेंट होता है उस आवाज को आप हमेशा सुनते होंगे। कभी सोचते होंगे कि आखिर ये लड़की कौन है और कहां के रहने वाली है जो इतनी अच्छी बोलती है। आज हम उसी लड़की के बारे में बताएंगे, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि आप इस तरह के वीडियो देखना चाहते हैं तो मीडिया टीवी को फॉलो जरूर कर लें ताकि इस तरह की खबर सबसे पहले आपको पास पहुंचे। आइए जानते हैं उस लड़की के बारे में कि कितनी करती है कमाई और कहां के रहने वाली है और वो अभी वर्तमान में क्या करती है। सारी जानकारी समझिए इस वीडियो में। दरअसल रेलवे स्टेशन या मेट्रो स्टेशन जाते होंगे तो इस लड़की की आवाज आप लोग जरूर सुनते होंगे, लेकिन क्या आप लोगों ने सोचा है कि इस लड़की की आवाज जो बोलती है वो कहां के रहने वाली है? तो आइए हम समझते हैं, लेकिन उससे पहले आप बताइए कि इस लड़की की आवाज आपको कैसा लगता है। अपना राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और इस अपना देश के मिट्टी के लड़की के, अपना देश के रहने वाली इस लड़की को वीडियो इतना शेयर करें ताकि दूसरा देश तक पहुंच जाए, ताकि पता चले कि इंडिया में टैलेंट का कमी नहीं है। अब समझिए खबर विस्तार से। दरअसल जो आवाज रेलवे स्टेशन या मेट्रो स्टेशन पर सुनते हैं, जो गाड़ी की जानकारी देती है कि ये ट्रेन वहां से आएगी और यहां तक जाएगी, ये कोई और नहीं बल्कि हमारे हिंदुस्तान के हरियाणा के रहने वाली निशा शर्मा पसार का है। आपको बता दें कि निशा शर्मा हरियाणा के रहने वाली है, जो फिल्म उद्योग में एक वॉइस ओवर कलाकार हैं और अभिनेत्री हैं। उन्होंने हरियाणवी मनोरंजन उद्योग में कई प्रसिद्ध परियोजनाओं में पर अपनी आवाज का प्रदर्शन किया है। वह वोकल डबिंग परफॉर्मेंस के लिए भी जानी जाती है। उन्होंने 2022 में डीजे वाले बाबू के नामक एक टेलीविजन श्रृंखला के लिए वायरस ओवर का प्रदान किया है। उन्होंने 2019 में कैप बनावस पर 2023 के श्रृंखला दुजवार जैसी प्रसिद्ध टेलीविजन श्रृंखला में भी प्रदर्शन किया है। निशा शर्मा का फुल नाम निशा शर्मा प्रसार है। निशा शर्मा प्रसार ने आगे 2021 के टेलीविजन श्रृंखला ग्रुप डी और दिल्लीज नामक एक टेलीविजन मिनी के सीरीज में अभिनय भी किए हैं। अपने पेशावर प्रदर्शन के अलावा वह अपने सफल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कपड़े और सहायक उपकरण की भी मॉडलिंग भी करती हैं। निशा शर्मा प्रसारक का जन्म 30 नवंबर 1996 के है। उनका उपनाम पारो है। उनका दूसरा नाम निशातू है। उन्होंने 6वीं से लेकर 12वीं कक्षा तक की पढ़ाई पानीपत के सरकारी स्कूल में की है। उन्होंने पानीपत के आर्य कॉलेज से स्नातक की और उपाधि प्राप्त की है। उन्होंने लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की है। उनकी शादी केशव कदियान से हुई है, जो 24 मार्च 2022 से वह एक पत्रकार हैं। अभिनेता बनी है। उन्होंने 5 साल पहले तक थिएटर किया है और उनका पहला बॉलीवुड में काम 2016 में अमेजन प्राइम पर उपलब्ध बायोपिक एसपी चौहान में सहायक अभिनेत्री में रूप में की थी। गौरतलब हो कि उन्होंने लॉकडाउन के दौरान वॉइस ओवर अभिनय करना शुरू किए और आज के तारीख में उनकी कमाई लाखों में है। वैसे इनका आवाज को लेकर आपकी क्या सोच है? आप क्या सोचते हैं? अपना राय कमेंट